नमस्कार मित्रों, मैं वंदना मिश्रा आज आपके सामने रंजीता सिंह फलक जी की कुछ बेहद खूबसूरत और नाजुक प्रेम कविताएं पढ़ने जा रही हूँ। ये कविताएं इतनी मासूम और कोमल हैं कि उनको पढ़ने में एक अजीब सा आनंद मिलता है। सुनिए रंजीता सिंह की कुछ कविताएं। पहली कविता है सुनो प्रिय। सुनो प्रिय, जब मैं काकुले खोले आधे वृत्त से झूल जाऊं तुम्हारे आलिंगन में, तो उसी दम तुम मेरी कमर पर बांध देना सदी के सबसे खूबसूरत गीतों की कमर धनी, और देखना बहुत धीरे से सरक आएगा चांद मेरी हथेली पर, और फिर हजारों ख्वाहिशें फूलों सी खिल उठेंगी। सुनो प्रिय, किसी दूधिया चांदनी में मेरे चेहरे से जुल्फों को हटाते हुए तुम फिसल आना, पीत पराग सी नरमी लिए और मेरे गले के तिल पे धर देना कोई दहकता बोसा, और फिर देखना किसी चंदन वन का धू धू कर जलना, और फिर देखना किसी चंदन वन का धू धू कर जलना। सुनो प्रिय, प्रेम में पड़ी औरत हो जाना चाहती है नदी से झील, और टिकी रहना चाहती है प्रेमी के सीने पर सदियों मुंह छुपाए। सुनना चाहती है अपना ही देह गीत, सुनना चाहती है अपना ही देह गीत। सुनो प्रिय, अपनी ही तयशुदा बंदिशों के बावजूद संभावनाओं की आखिरी हद तक एक दूसरे को इतनी शिद्दत से चाहना, अपनी ही दूरियों में एक दूसरे को पल पल महसूस करना, और फिर तवील रात के अंधेरों को मुस्कुराकर सहते हुए रख लेना अपनी आंखों पर एक वर्जित प्यार। सुनो प्रिय, यही वो प्रेम है जिसमें पड़ी औरत हो जाती है खुशबू से लापता, जिसमें पड़ी औरत हो जाती है खुशबू से लापता। सुनो प्रिय, जब दुनिया के सारे मौसम अपनी गति से बदलते हैं, प्रेम तब भी बना रहता है जस का तस। सुनो प्रिय, प्रेम कभी नहीं बदलता, टिका रहता है अपनी जगह एक ही लय एक ही गति और एक ही धुन पर। सुनो प्रिय, प्रेम का न बदलना ही उसका सबसे बड़ा सौंदर्य है। सुनो प्रिय, आकर ठहरो कभी इस एक रंग मौसम में, और देखो इसी एक रंग में खिल उठे हैं दुनिया के सारे रंग, और देखो इसी एक रंग में खिल उठे हैं दुनिया के सारे रंग। लिखा जा रहा है बहुत कुछ, लिखा जा रहा है बहुत कुछ, पर मैं लिखती रहूंगी सिर्फ प्रेम, क्योंकि मुझे पता है दुनिया के सारे विमर्श प्रेम से ही उपजते हैं, और एक खूबसूरत दुनिया को बचाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी है हमारा प्रेम में पड़े रहना, और एक खूबसूरत दुनिया को बचाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी है हमारा प्रेम में पड़े रहना।